हेलो गाइस, ये है इस सीरीज का लास्ट पार्ट। फाइनली हमारी कस्टम फ्रंट एंड बैक सीट रेडी थी। सबसे पहले फ्रंट सीट को परफेक्ट मेजरमेंट के साथ फिक्स किया गया, फिर रियर सीट इंस्टॉल हुई। नेक्स्ट डे कस्टम फुट रेस्ट एंड न्यू सिल्वर लीवर सेटअप भी इंस्टॉल हुआ। उसके बाद बाइक को प्रॉपर्ली वॉश करके फाइनल क्लीन लुक दिया गया। फिर ग्राइंडर की हेल्प से हैंडल को थोड़ा कट किया गया और फिर पंडित जी ने पूजा का टाइम निकाला और मम्मी जी के हाथों ही हमारी बीस मशीन की पूजा। बाइक पर धागा बांधा, माला पहनाई गई और फाइनली बाइक कंप्लीट हो चुकी थी। सो गाइस, ये थी हमारी 6 महीनों की मेहनत। आपको हमारी बाइक सीरीज कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना और फॉलो करना ना भूले।